molar specific heat at constant volume, but molar specific heat at constant volume. Volume. You have steam heat, which is 1/2 F K.
अब इस इक्वेशन को और इस इक्वेशन को कंपेयर करेंगे तो हमें के
उसको चाहिए उसी का जी का आदमी हां क्या कह रहे हो ठीक है
तो ईटा और थर्मल और थर्मोडायनेमिक के फार्मूला याद हो जाए तो uniformly through the entire volume.
This phenomena is called. This phenomena is called interdiffusion of both gases. Interdiffusion of both gases. Diffusion by lightning, yeah, obviously. So,
यहाँ पे जो डेट है ना नंबर ऑफ कॉलेजेस इसको मैंने बोल दिया है एन डैश इसको मैंने बोल दिया है तो यहाँ से नंबर ऑफ कॉलेजेस सिलेक्ट क्यूब में जाएंगे वो तो होंगे 1 बाय 6 एन डैश सी का और यहाँ से जो ऊपर जाएंगे वो 1 बाय 6 एन डबल डैश सी का क्या गलत हो गया consider two planes, capital A and capital R.
parallel to the plane Q. Parallel to the plane Q. Parallel to the plane Q, capital Q, and at a distance, and at a distance equal to the mean part lambda, and a distance equal to the mean part lambda above and below the plane Q, above and below the plane Q. यानी कि जो प्लेन क्यू है इसके ऊपर और नीचे अपने दो प्लेन सब्सिडी का क्या है लैम्डा टाइम डिस्टेंस हो जाता है ठीक है देन द नंबर डेंसिटी ऑफ मार्क मॉलिक्यूल्स देन द नंबर डेंसिटी ऑफ मार्क मॉलिक्यूल्स नंबर डेंसिटी ऑफ मार्क मॉलिक्यूल्स एंड द प्लेन्स At the planes, at the planes, capital P and capital R will be capital P and capital R will be. It is lambda del n by del z and n minus lambda del u by del z. Respectively. Since the probability of motion of molecules, since the probability of the motion of the molecules is same in all directions, is same in all directions. Therefore, on an average, 1/6 of the molecules, 1/6 of the molecules move along any one axis. Move along any one axis. Then the number of molecules. Then the number of molecules crossing unit area of layer Q, crossing unit area of layer Q in upward or downward direction will be in upward or downward direction will be कितना जाएगा 1/6 n c bar जाएगा कि नहीं इतने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स विल मूव द लेयर विल क्रॉस द लेयर क्यू बाय द मीडियम ऑफ अपवर्ड और फ्रॉम डाउनवर्ड ठीक है वन स्पर्ट द वैल्यू स्पर्ट द डिशन इज योर प्रोग्रेस ना सी वन नेक्स्ट टाइम वी गो द नंबर ऑफ मार्क्ड मॉलिक्यूल्स द नंबर ऑफ मार्क्ड मॉलिक्यूल्स Crossing unit area of plane Q. Crossing unit area of plane Q in downward minus z direction. Downward minus z direction. It will be. Downward minus z direction per second will be कितना हो जाएगा आपको जाएगा number of molecules जो p layer पे जो तुम्हारा p से q जा रहे हैं और q layer के unit area को cross कर रहे हैं per second कितने हो जाएंगे number of molecules n कितना हो जाएगा ठीक है
And the number of marked molecules, next slide, the number of marked molecules. Marked. Because दो टाइप के yes की थी ना हमने. एक टाइप के yes को marked कर दिया था, दूसरी टाइप के yes को marked नहीं किया था. तो बात करें एक yes है, एक yes है. इसके molecules को हमने marked किया था. The number of marked molecules. Crossing unit area of plane Q. Crossing unit area of plane Q in upward plus z direction. In upward plus z direction. Second will be कितना हो जाएगा? In upward plus z direction will be. आते हो जाएगा 1/6 n minus lambda. कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स नीचे से आके क्यू ले लेंगे यूनिट एरिया को पर सेकंड क्रॉस करने सारे क्यू को उनसे माइनस कर देंगे जो माइनस नेट नंबर ऑफ मार्क मॉलिक्यूल्स net number of marked molecules crossing unit area of plane Q crossing unit area of plane Q in upward plus z direction in upward plus z direction per second second number flux density will be or number flux density will be number flux density kitna ho jayega dekho 1/6 n/lambda c bar -1/6 n plus lambda del n upon del z c bar हो जाएगा कि नहीं? ठीक है. उसके बाद n n कैंसिल हो जाएगा तो क्या बचेगा minus 1/6 lambda क्या 1/3 बार है. इसमें इसका t बन गया बस t का n बन गया बस t का n बन गया बस t का थीटा की बात की थी तो यहाँ पर तो मोमेंटम का ट्रांसफर हो रहा था और जब हमने टेंपरेचर की बात की थी तो थर्मल एनर्जी का ट्रांसफर इसमें सीवी था नहीं पहले वाले कुछ वाले सीवी था यहाँ पे एनर्जी के अलावा कुछ नहीं है कुछ नहीं है कुछ नहीं है कुछ नहीं है माइनस डी ऑफ डेल्टा अपॉन डेल्टा ये याद रखो सबको प्रैक्टिस करने के लिए है डी क्या है वहां पे डिफ्यूजन कांस्टेंट तो आप इन दोनों इक्वेशन से कंपेयर करेंगे तो हम किसकी वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं डिफ्यूजन कांस्टेंट ठीक है ये सबसे छोटा है और लैम्डा और सी बार के लिए सबसे छोटा है
ठीक है, और सी क्या था? ए टी टी अपॉन एल एल यू पावर 1/2। ठीक है, तो यहां से डिफरेंशियल कांस्टेंट आ जाएगा 2 अपॉन 3 पाई डी स्क्वायर एम टी टी अपॉन 5 पावर 1/2 और 1/2। और रो क्या था हमारा? डायरेक्टली थर्मल कंडक्टिविटी
और ये है कॉन्सेप्ट ऑफ डिफ्यूजन. ठीक है, तीनों ये है. अच्छा, इनको तीनों ऐसे स्कैन कर लोगे तो बस नेम डाल के और सीक्वेंस की वैल्यू कर दोगे तो आई के भी आ जाएंगे. ठीक है, अगर डिपेंडेंस से और जस्ट डिफ्यूज कर सकते हो इन्हीं में से किसी में देंगे तो आपको दिक्कत नहीं होगी, पर इनमें से किसी का नहीं देगा टेम्परेचर पे एस देगा. जैसे मैंने क्या बताया था लास्ट के पेपर देखिए, मैं तो जरूर पेपर लास्ट के पेपर देखा.